Right children, so today we are going to study meiosis. Meiosis is also known as reductional division. Reductional division, a division in which the number of chromosomes are reduced to half. Meiosis will always take place in diploid cell, and the diploid cell will result in the formation of 4 haploid cells. These haploid cells are used for making gametes. So the male gametes and female gametes. Gametes are always haploid. Whether the body is haploid or diploid, the gametes will always be haploid. So haploid gametes, so that the male gamete, haploid male gamete and haploid female gamete, when they fuse again, they will restore the diploid state. Okay? On the other hand, there are several organs which are haploid by nature, like fungi. So fungi early haploid hote. Now they will not have meiosis to produce their gamete. Their gametes will be produced by mitosis. Mitosis to produce gamete. So their gametes will be haploid. Another haploid gamete from other individual. ये मेल है मान लीजिए, सपोज दिस वॉज मेल, सो दिस इज एक्चुअली अ फीमेल, तो फीमेल विल ऑल्सो प्रोड्यूस हैप्लॉइड गैमेट एंड देन दीज गैमेट्स विल फर्टिलाइज, दे विल प्रोड्यूस डिप्लॉइड जायगोट. नाउ द मियोसिस विल टेक प्लेस इन जायगोट, तो जायगोट में मियोसिस होंगे एंड दे विल प्रोड्यूस 4 हैप्लॉइड इंडिविजुअल्स अगेन. सो व्हेन द मियोसिस टेक प्लेस इन द जायगोट, इट इज कॉल्ड जायगोटिक मियोसिस. Zygotic meiosis, and when the gametes are made by meiosis, it is called gametic meiosis. So there are two kinds of meiosis, two places where the meiosis take place. Meiosis can take place in the diploid organisms to make gametes, and meiosis can take place in the haploid organisms to restore haploid state from diploid zygote. ठीक है, इज इट वेरी मच क्लियर. पहले ये आया था संसार में, बिकॉज इनिशियली ऑल द ऑर्गन्स वर हैप्लॉइड, लेटर ऑन द डिप्लॉइड ऑर्गन स्टार्ट इवॉल्व, देन द गैमेट्स वर स्टार्टेड फॉर्मिंग बाय मियोसिस. ठीक है, तो फर्स्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग अबाउट द मियोसिस इज दैट इट इज द रिडक्शनल डिवीजन. वेयर मियोसिस अकर्स इन द जर्मिनल सेल्स, दैट इज इन द what you call testes or ovaries or anthers or ovaries. These are the places that media are going up where the reproductive cells are produced. There the meiosis will occur, or meiosis can occur in zygote of haploid organisms. Theek hai? Nowhere else meiosis will occur. Now meiosis again very important. Kyun? Meiosis jo hai, it produces 4 cells and all the 4 cells are different from one another. Unlike in equatorial division, that is mitosis, the 2 cells were produced, they were always alike in all the forms. That is, they have the same number of chromosomes, they have the same genetic combination. So if one was having some particular character, say for example, suppose I talk about the human character, then if I talk about the one had this type of nose, the other will also have this type. If one has the blood group A, the other will also have blood group A. If I talk about the plant, if I say one has a purple flower, the other will also have a purple flower. If I talk about the pea plant, which we have already studied that the 7 allelic forms are there, then if one plant had purple flower, tall plant, round seed, and yellow seed, then the other cell which is produced, other plant which is produced by mitosis will also be of same type. So mitosis always used in the asexual reproduction. Meiosis jo hai wo sexual reproduction mein kaam aaye. Theek hai? Meiosis ki dusri khas baat maine batayi thi, that is the 4 gametes which are produced, they all are of different combination. Kaise ho raha hai meiosis? Pehle meiosis sabse pehle to interphase ho hi jayega. इंटरफेस तो होता ही है किसी भी सेल के अंदर, बिकॉज दैट इज द फेज इन विच द सेल इज कैरिंग आउट इट्स यूजुअल एक्टिविटी. आफ्टर द इंटरफेस इट कम्स हियर एंड द टू फेजेस विल बी देयर, दैट इज द कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस.
karyokinesis again divided into first karyokinesis and second karyokinesis. The first karyokinesis will have four, that is the prophase, metaphase, anaphase and telophase. Prophase, metaphase, anaphase and telophase, PMAT. Okay, now prophase again is divisible into five stages. ये एक नई चीज देख रहे हैं जो हमने वहां नहीं देखी थी. वो क्या है? लैक्टोटीन, जाइगोटीन, जाइगोटीन, पैकेटीन, PACETIN, पैकेटीन, डिप्लोटीन एंड डाइकाइनेसिस. सो फाइव सब स्टेजेस द प्रोफेज वन इज डिवाइडेड. ठीक है, देन आफ्टर दैट द मेटाफेज वन विल बी देयर, देन टेलोफेज वन, देन टेलोफेज वन एंड देन प्रोफेज टू, मेटाफेज टू, एनाफेज टू एंड टेलोफेज टू. अगर जस्ट फॉर द सेक ऑफ डिफरेंशिएशन आई कैन राइट वन वन एंड का पावर चार्ट है टू एंड टू. सो दिस इज ऑफ एंड आफ्टर दैट द साइटोकाइनेसिस विल टेक प्लेस, फोर सेल्स विल फॉर्म. लेट अस सी हाउ इट अपीयर्स एंड व्हाट आर द सिग्निफिकेंस ऑफ these five sub stages of the prophase. Interphase हम पढ़ेंगे कि हमने कल पढ़ लिया. ठीक है, let us study about prophase one. Prophase one में वो सारे changes तो होंगे ही होंगे which we have seen in mitosis. That is the nuclear membrane will disappear, nucleolus will dissolve and the chromosomes, chromatin material will condense and they will form chromosomes and क्या कहते हैं homologous chromosome will pair and they will start moving towards the center of the cell, that is the metaphase plate. And then we also studied that the centrosome will be divided into two centrioles. All those changes will be taking place here also. Besides this, the chromosomes have five important changes which are taking place in it on the basis of chromosome, which are now we are calling them as leptotin. लैक्टोटीन में क्या हो रहा है? द कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम्स बिगिंस, कंडेंसेशन बिगिंस. ठीक है, जाइगोटीन में क्या हुआ? अगेन कंडेंसेशन तो चलते ही रहता है. द होमोलोगस क्रोमोसोम्स मूव्स towards each other. Homologous chromosomes कौन से होते हैं? These are those chromosomes of which one set of chromosomes come from father, other set come from mother. So in human being there are 46 chromosomes, we can say 23 pairs. 23 pairs में से 23, say for example if there were 5 pairs, so 5 ऐसे होते हैं, 5 ऐसे होते हैं. इसका ये पेयर होता है, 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 इसका ये पेयर होता है. ईच क्रोमोसोम वुड हैव बीन हैविंग द सिमिलर टाइप ऑफ क्रोमोसोम्स व्हिच विल बी मेकिंग पेयर एंड दे विल हैव द लोकस ऑफ ईच जीन्स इन देयर एग्जैक्ट पोजिशन. अगर मैं कहता हूँ कि फर्स्ट वाले क्रोमोसोम में फर्स्ट नंबर के प्लेस पे जो जीन है वो आई के कलर के लिए है, तो ह्यूमन बीइंग दुनिया में से किसी भी जगह से ले लीजिए, फर्स्ट नंबर के क्रोमोसोम में फर्स्ट नंबर का जीन विल ऑलवेज बी रिप्रेजेंटिंग आई कलर. वेरिएशन हो सकते हैं आई कलर में भी, ब्लैक आई कलर और ब्राउन आई कलर और ग्रीन आई कलर और ब्लू आई कलर और वॉट एवर. ठीक है, दैट इज डिफरेंट थिंग, बट लोकेशन जो है वो कलर ऑफ आई के लिए है फर्स्ट नंबर के, तो वो वही रहेंगे. तो होमोलोगस क्रोमोसोम्स आर दोस व्हिच आर डिराइव्ड फ्रॉम टू डिफरेंट पेरेंट्स एंड दे आर एग्जैक्टली सेम. सो इफ आई टॉक अबाउट द होमोलोगस क्रोमोसोम, दिस इज द होमोलोगस क्रोमोसोम. This is one chromosome of father and this is the same type of chromosome which are come from mother. So these chromosomes are called homologous pair. So ये homologous pairs आ गए हैं. ठीक है, now comes the most important phase, pachytene. Most important. यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि ये जो homologous chromosomes हैं they will overlap with one another. अब just for the sake of study में एक को थोड़ा होलो टाइप का बना देता हूँ, एक को मैं बोल्ड बना दूंगा. तो मैं इसको थोड़ा इधर ले लेता हूँ और इधर वाले का इसको मैं इधर ले लेता हूँ.
this is gold one. Gold means fully colored, white. तो एक मेरे पास white हो गया, एक मेरे पास gold green color का, तो green हो गया. So the homologous chromosome are overlapped at one or more places. यहाँ और यहाँ overlapping दिख रही है. The homologous chromosomes are overlapped with one another. The point of overlapping is called chiasmata. CSISMATA. ठीक है. So there are two chiasmata formed here. Now, ये जो chiasmata formation जो है वो कहाँ पर हो रहा है? Pectin में. Condensation is also there. देखिए ये लंबा था या थोड़ा और छोटा हो गया. ठीक है. Condensation is a continuous ongoing process. Started here, इधर चल रहा है, इधर और ज़्यादा कंडेंस हो जाएंगे. सो पैकेटिंग क्या है, वो इंपॉर्टेंट चीज कब है? कंडेंसेशन इज कंटिन्यूड देयर. एंड द होमोलोगस नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स. नॉन सिस्टर कौन सा है? ये दोनों एक दूसरे के सिस्टर क्रोमेटिड है. ये दोनों एक दूसरे के सिस्टर है. ये दो एक दूसरे के लिए होमोलोगस है. सो दिस एंड दिस आर नॉन सिस्टर, दिस एंड दिस आर नॉन सिस्टर, दिस एंड दिस इज नॉन सिस्टर, दिस एंड दिस इज नॉन सिस्टर. नॉन सिस्टर क्रोमेटिड जो है वो ओवरलैप करेंगे. इफ द सिस्टर क्रोमेटिड ओवरलैप, व्हाट डिफरेंस डज इट मेक? बिकॉज दे विल बी हैविंग एग्जैक्टली सेम टाइप ऑफ जीन सेटअप. ठीक है. अगर मैं इसकी बात करता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल, जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, हम जो है इनको पांच अलग अलग जीन मिल जाते हैं. नाम बोलिए. नहीं सर, हमारा बच्चा पढ़ रहा है. ठीक है. ये कैपिटल ए, कैपिटल बी, कैपिटल सी, कैपिटल डी, कैपिटल ई. तो ये यहाँ हमने कैपिटल ए, कैपिटल बी, कैपिटल सी, कैपिटल डी और कैपिटल ई. से फॉर एग्जांपल हियर इट इज ऑल स्मॉल, स्मॉल ए, स्मॉल बी, स्मॉल सी, स्मॉल डी एंड स्मॉल ई. नाउ यू हैव स्टडीड इन क्लास 10th that the dominant one are represented by capital letter and the recessive are represented by small letter. So if you suppose for capital A stand for the black eye which is dominant and the small a stand for brown eye which is recessive. Okay? This is representing say for example blood group A and this is representing blood group B. So blood group O. So blood group O is a recessive one. ठीक है. दिस इज रिप्रेजेंटिंग समथिंग एल्स एंड ये इसका रिसेसिव फॉर्म है. तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये ओवरलैप कर रहे हैं. आफ्टर दी ओवरलैपिंग नेक्स्ट इज डिप्लोटी. नाउ व्हाट डिप्लोटी इज सिग्निफाइंग दैट अ होमोलोगस नॉन सिस्टर क्रोमेटिड वेयर दे हैव ओवरलैप दे एक्सचेंज देयर जेनेटिक सेगमेंट. वो बोलते हैं तेरे को पसंद है ये तू रख ले यार, तेरे को पसंद तू रख ले यार. हम भी तो ऐसे करते हैं ना. कई बार क्या होता है कि जैसे मेरे और तुम्हारे पास में एक जैसा पेन है, सेलो का पेन है, मेरे पास लाल है, तुम्हारे पास नीला है, और हम ऐसे बैठे हुए अचानक से यू टेक एंड माई रेड पेन कैप यू पुट ऑन योर ब्लू पेन एंड देन सर मैं इसको रख लूँ आप वो रख लो. रख ले क्या फर्क पड़ता है, कैप से क्या फर्क पड़ता है पेन. So you may have blue pen with red cap and I may have red pen with blue cap. No difference. रख सकते हैं, exchange हो गया. यहाँ पे भी exchange हो गया. Character वही है, color of eye. Change क्या हुआ? Allele. जो यहाँ black eye का था, अब यहाँ पे क्या हो गया? वो brown eye वाला आ गया. तो होमोलोगस नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स कैन एक्सचेंज द जेनेटिक सेगमेंट्स एट द पॉइंट ऑफ देयर ओवरलैपिंग दैट इज कियाज्मा. दैट इज द थिंग व्हिच इज टेकिंग प्लेस इन डिप्लोटी एंड डाइकाइनेसिस सेपरेट. ठीक है सर, तुमने ये लगे तुम जाओ उधर, हम जाए इधर. ठीक है. ये तो पल भर की बात है. देखिए बच्चे खेलने आते हैं सुबह शाम, है ना. तो ये खेलने आए, दूसरी की तरफ आए, आए चंगा पुर खेले, जो भी खेलने थे, उसके बाद चलो खेल खत्म, वापस घर लौट गए. ठीक है. सो दिस इज डाइकाइनेसिस, मेनली सेपरेशन एंड देन मूविंग टुवर्ड द सेंटर ऑफ द सेल. सो दीज फाइव चेंजेस विच आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट एंड दे आर गिवन ओनली एंड ओनली इन मियोटिक डिवीजन. आई रिपीट अगेन, प्रोफेज वन ऑफ द मियोटिक मियोसिस इज द लॉन्गेस्ट वन, लॉन्गेस्ट फेज and it completes in five sub stages. That is leptotene condensation begins, zygotene condensation continues and they start moving towards each other, homologous pairing will be made. Pachytene, the
pairing is made at the same time non-sister chromatids may overlap one another at certain places. These places of overlapping are called chiasmata. Diplotene, the exchange genetic material will be exchanged among them, and dikinesis, then they separate and go in their homes. Not homes means it is just a phrase. That four chromosomes which are formed are entirely different. अगर मैं किसी को बना दे तो यहाँ पे ना हमारे पास एक chromosome रहता है जो total black रहता है, एक chromosome रहता है जिसका थोड़ा हिस्सा ब्लैक है और थोड़ा हिस्सा व्हाइट है, because these are the segments which are exchanged. This is the segment which is exchanged. यहाँ एक क्रोमोसोम रहता वो पूरा व्हाइट था, लेकिन दीज टिप्स विल बी ग्रीन नाउ. यहाँ से यहाँ तक वो व्हाइट, यहाँ से यहाँ तक वो व्हाइट, यहाँ पे हो. एंड द फोर्थ वन इज दिस इज टोटली व्हाइट. सो नाउ ऑल फोर हैव डिफरेंट टाइप ऑफ जेनेटिक कॉम्बिनेशन. हियर इट वाज स्मॉल ए, स्मॉल बी, स्मॉल सी, स्मॉल डी एंड स्मॉल पी. यहाँ क्या हो गया, कैपिटल ए स्मॉल बी है ना, और ये स्मॉल सी है ना, तो ये भी स्मॉल सी. यहाँ डी हमारे पास कैसा है, कैपिटल. ई कैसा है, कैपिटल. यहाँ कैसा हो गया, ई छोटा, डी छोटा. यहाँ सी जो है वो कैपिटल है, ये बी कैपिटल है और ए स्मॉल. और यहाँ ए बी सी and E all are. So this have given. Now अगर ये चार बच्चे पैदा करते हैं तो all four will have some differences in their characters. That is one of the reason that the same parents their children are having variation. One of the reason. There are many other reasons of that. One of the reason is this. भगवान बहुत समझदार थे. भगवान बहुत समझदार है. थोड़ी बता दें, ठीक है, तो वो जानते हैं इसके साथ क्या खेला जाए. ठीक है, he knows better कि what to be done and when to be done and how to be done. तो वो वहीं बैठे बैठे पासे खेलते हैं. उन्होंने कहा वेरिएशन लाना कौन सा मुश्किल काम है. यहाँ पे इस पूरे प्रोसेस को क्या कहते हैं, दिस इज नॉन एज क्रॉसिंग ओवर. ठीक है, दिस एंटायर इवेंट विच इज टेकन प्लेस इन विच द होमोलोगस नॉन सिस्टर क्रोमेटिड एक्सचेंज द जेनेटिक सेगमेंट इज कॉल्ड क्रॉसिंग ओवर. तो क्रॉसिंग ओवर की डेफिनेशन क्या हुई, क्रॉसिंग ओवर इज एन इवेंट विच इज टेकिंग प्लेस इन प्रोफेज वन ऑफ मियोसिस इन विच होमोलोगस नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स एट सर्टेन प्लेसेस of overlapping exchange their genetic segments and this results the variation in their gametes which are formed by them. तो उनमें variation हो जाएगी. ठीक है, crossing over समझ आ गया. तीन number का question बनता with the figure. Okay, जो पढ़ेंगे वो समझेंगे, जो समझेंगे वो लिखेंगे. Otherwise I was told with the time when I was teaching that I said RAS is very important, children not ready, not study from वीडियो देखेंगे तब समझेंगे ना. बच्चे सोचते हैं वो बड़े बड़े कॉलेजेस में और क्या भाई जी वहाँ पे पढ़ते हैं वो, है ना. तो ठीक है, हम भी गरीब हैं, छोटे मोटे आदमी, थोड़ा बहुत तो पढ़ाना हमको भी आता है ना, तो हमने भी पढ़ाया. ओके, तो दैट इज वन. नाउ व्हाट हैपेंड, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज बाय दिस अपने पास प्रोसेस खत्म हो गया. तो ये हमारा सेल था एंड इन दिस सेल वी हैड दिस इज द स्टेट इन दैट बिफोर दैट सेल दैट इज इन द इंटरफेस वेयर वी हैड सेंट्रोमेयर एंड सैक एंड न्यूक्लियोलस क्रोमेटिन मटेरियल एंड सेंट्रोसोम एंड ऑल. ओके, ये कहां पे था, इंटरफेस. नाउ व्हेन इट केम इन द प्रोफेज, तो प्रोफेज में आता है क्या हो गया, द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपीयर्ड एंड द क्रोमेटिक मटीरियल जो है दैट इज कंडेंस्ड दे फॉर्म क्रोमोसोम्स एंड द होमोलोगस क्रोमोसोम्स व्हेन दे हैव कम टुगेदर एंड दे ऑल हैव मूव्ड टू द सेंटर एंड द सेंट्रियोल्स हैव मूव्ड टुवर्ड्स द ऑपोजिट साइड. ये सब कुछ हो गया. ठीक है, एक्सचेंज एक्सचेंज जो होना था हो गया. नाउ कम टू द मेटाफेज. नाउ इन मेटाफेज व्हाट हैपेंड, दीस पोल्स spindle fibers, they give spindle, sorry, spindle fibers will be given by them.
ठीक है, देयर आर मेनी स्पिंडल फाइबर. नाउ यहां अगेन यू सी द डिफरेंस इन माइटोसिस, वी आर सीइंग दैट ईच क्रोमोसोम अरेंज ऑन द डिफरेंट स्पिंडल. यहां पे क्या देख रहे हैं, ये होमोलोगस क्रोमोसोम साथ साथ आके लग जाते हैं, होमोलोगस क्रोमोसोम, दो बड़े दो छोटे वाले हैं. These two here, these two long one are there. Other threads are empty. ये क्या है? Metaphase one. In the metaphase one, what we see that the chromosomes have moved toward the center. Homologous chromosomes come together on spindle fiber, and with the help of their centromere, they attach to the spindle fiber. ठीक है, क्रोमोसोम्स आर मोस्ट कंडेंस मोस्ट क्लियरली विजिबल. देयर इज अ केमिकल नोन एज कोलेकेसिन. कोलेकेसिन इज अ केमिकल, व्हेन इफ इट इज पुट इनटू द सेल दिस विल डिसॉल्व ऑल द स्पिंडल फाइबर्स, एंड वंस द सेल्स रीच हियर यू जस्ट पुट अ ड्रॉप ऑफ कोलेकेसिन दैट विल डिसॉल्व ऑल द स्पिंडल फाइबर एंड द क्रोमोसोम विल रिमेन देयर ओनली. नाउ दे कैन नॉट मूव फ्रॉम देयर, जहां है वहीं रहेंगे. ठीक है, सो इफ यू वॉन्ट टू स्टडी मेटाफेज स्टेट, और यू वॉन्ट टू स्टडी अबाउट क्रोमोसोम्स, और यू वॉन्ट टू स्टडी अबाउट क्रोमोसोम्स, स्टडी ऑफ क्रोमोसोम इज नोन एज कैरियोटाइपिंग. और कैरियोटाइप को पढ़ना है अगर आपको, तो आपको कोलोकेसिन डालना पड़ेगा. कब, कौन से स्टेज में, जब वो सेल डिवाइड कर देगा. ठीक है, ये चलते फिरते इंपॉर्टेंट बात आ गई. एनाफेज आ गया, एनाफेज ये हमारे पास, और ये हमारे फाइबर्स. ये पूरा का पूरा क्रोमोसोम विद इट्स सिस्टर क्रोमेटिड, एंड दिस क्रोमोसोम विद इट्स सिस्टर क्रोमेटिड इज गोइंग दैट साइड. ये क्रोमोसोम विद इट्स सिस्टर क्रोमेटिड, एंड ये क्रोमोसोम विद इट्स सिस्टर क्रोमेटिड. ये दोनों होमोलोगस है, ये दोनों होमोलोगस है. इफ यू रिमेंबर देयर In the metaphase of mitosis, these four chromosomes were arranged on four fibers, and their sister chromatids were separated. Here, sister chromatids are not separating. Here, only homologous chromosomes are separating. And now comes to the last stage, that is the telophase. In the telophase, what happens? A chromosome and dusra chromosome. These chromosomes are reached here, and the two chromosomes will be here. So, what is the difference here? That it is actually reducing the number of chromosomes to half. शुरू करें तो हमने चार chromosomes से, एक दो तीन चार, पर cell के अंदर चार रहते, लेकिन यहाँ आके कितने रहते, दो दो आ गए. So the number of chromosomes, parent cell had four chromosomes, now daughter cell has got two chromosomes each. ये कहाँ है? ये telophase. वन के अंदर हो रहा है. ओके, देयर यूज्ड टू बी वन गर्ल, वो ऐसे तरीके से कैसे लिखती थी, यूं भी लिखती थी, उधर भी. चलिए, ये आ गया अपना टेलोफेज वन. अब हम आते हैं प्रोफेज टू में. प्रोफेज टू इज द शॉर्टेस्ट वन, जरूरत नहीं पड़ती है, कई सारी सेल्स तो प्रोफेज टू होता ही नहीं. पहले ये बनाओ, उसके बाद वापस उसको, पहले न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनाओ, फिर उसको डिजोल्व करो. कई सारे सेल्स उसको शॉर्टकट मार देते हैं, बोले क्यों बनाना और क्यों मिटाना, चलो डायरेक्टली. सो नाउ वी हैव गॉट टू न्यूक्लियर इन दिस सेल. ठीक है, सो देयर स्पिंडल्स विल सेपरेट लाइक दिस. And this chromosome with its sister chromatid is here. This chromosome with its sister chromatid is here. This chromosome with its sister chromatid here. And this chromosome with its sister chromatid here. ठीक है, ये कहाँ पर हुआ? ये कहाँ हुआ? ये metaphase two में हुआ. Meta two. ठीक है, मैं कहा prophase one में जल्दी. अरे ये और वो कहाँ मालूम पड़ेगा कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है. ठीक है,
एंड देन मेटाफेज 2 के बाद इन एनाफेज 2 नाउ व्हाट हैपेंस द स्पिंडल्स विल सेपरेट एंड ये लंबा वाला क्रोमोसोम इधर आया तो परिजन यस मैम सर वन चाइल्ड ऑफ 10th हैज कम बेबी मैंने तो वहाँ गेट पे थी ना तो एज यूजुअल 15 मिनट्स अपने 11 टू 11:15 तो वहाँ पे सर वो आया वहाँ से एंट्री ओके सो हियर व्हाट हैपेंड नाउ द कॉन्ट्रैक्शन इज बिगिन एंड एज अ रिजल्ट व्हाट हैपेंड दिस टॉल क्रोमोसोम दिस विल डिवाइड हियर दिस टू and this two will divide like this now this is if you remember this is somewhat similar to that of the mitosis may be sister chromatid separator and here also yes I'm okay ma'am that you prove ma'am because I'm taking class my recording is going on ठीक है तो यहाँ क्या हो गया The sister chromatids are separated in the same manner in the manner they were separating in prophase. So it is actually a prophase. Mitosis. So meiosis 2 is similar to that of the mitosis. But meiosis 2 always takes place in haploid cells. जब मियोसिस 2 हो गए तो हैप्लॉइड हो गए ये चार के दो ही रह गए वी आर बिगिन विद द फोर क्रोमोसोम या टू ही रह गए तो मियोसिस 2 विल ऑलवेज बी विद द हैप्लॉइड सेल बट माइटोसिस इज नॉट नेसेसरीली विद द हैप्लॉइड सेल दैट कैन टेक प्लेस इन द हैप्लॉइड सेल एंड दैट कैन टेक प्लेस इन द डिप्लॉइड सेल सो नाउ इट विल फॉर्म 4 सेल्स चलिए चार बना देते यू विल हैव टू ड्रॉ द डायग्राम सो प्रैक्टिस द डायग्राम And you see the number of chromosomes and the size of the chromosomes should not change. Again, the two sister chromatids which you are making are exactly alike. Two chromosomes which are made should be alike. ऐसा नहीं मनमर्जी से चाहे जो बना दिए हैं। मैं कहते नहीं करना है। कभी सर पे ऐसा ओवरलैप नहीं करना है। किसी भी सेल में जगह नहीं छोड़ना। ठीक है? The things, each and every point. When we were student, our teachers used to throw copy like this. So much so in MSc previous, the same thing was there. By chance, one chromosome I made extra and my teacher threw my copy. Okay, so the two nuclei are formed and each nuclei will have one small chromosome and one long chromosome. One small chromosome and one long chromosome. Nucleoli will disappear, reappear and the centrosomes will form. Again, galat ho gaya. होगा एडिटिंग चाहिए होगी आज के लिए बेहतर हाँ टू न्यूक्लियाई इधर बनेंगे एंड टू न्यूक्लियाई एंड दिस विल हैव वन टॉल एंड वन स्मॉल दिस विल हैव वन टॉल एंड वन स्मॉल दिस विल हैव वन टॉल एंड वन स्मॉल दिस विल हैव एंड न्यूक्लियाई विल अपीयर एंड सेंट्रोसोम्स विल अगेन फॉर्म देन they will divide their cytoplasm to form 4 cells. So this is how the mitosis and meiosis, two types of cell division are taking place. Now, there is a work for you children to differentiation, to prepare a table of differentiation between the mitosis and meiosis. Ye kaam aapko karna hai. Prepare a table of difference between mitosis, meiosis 1 and meiosis 2. ये आपको पढ़ना है इसमें बहुत सारे क्वेश्चन से बच्चे खूब सारे क्वेश्चन एंड आई लव दिस चैप्टर एंड द चैप्टर विच आई लव आई गिव मोर क्वेश्चन इट्स ऑब्वियस तो कौन से टाइप के सेल में यह होता है क्यों होता है व्हाट इज द इंपॉर्टेंट व्हाट आर अबाउट द क्रोमोसोम्स व्हाट आर होमोलोगस क्रोमोसोम व्हाट आर सिस्टर क्रोमेटिड व्हाट इज क्रॉसिंग ओवर व्हाई दिस टेकिंग प्लेस वेयर इट इज टेकिंग प्लेस व्हाट आर द फाइव स्टेज सब स्टेजेस ऑफ द प्रोफेज ठीक है व्हाट आर चेंजेस टेकिंग प्लेस इन दैट हाउ प्रोफेज वंस mitophase is different from the prophase 2 metaphase or how metaphase of the mitosis is different from the metaphase of meiosis 1 or meiosis 2 ठीक है what are the cells which are produced what are the genetic combinations and all infinite number of questions if you study a chapter thoroughly you will be able to answer it from any point so you will have to study Don't depend on those books which gives
जो सेलेक्टिव स्टडी, फिर क्या होता है ना, वो क्वेश्चन नहीं आया एंड द सेम क्वेश्चन इज आस्क्ड इन अ डिफरेंट मैनर, द चिल्ड्रन लुक्स हियर एंड चिल्ड्रन लुक देयर, ठीक है, एंड ऑल दिस डेज यू हैव डन ऑल गूगल फॉर्म फॉर क्वेश्चन पेपर, वो कुछ टेस्ट होते हैं क्या, फर्स्ट टाइम पास है ना, तो बी कंसंट्रेटेड एंड रीड फ्रॉम द फर्स्ट लाइन ऑफ फर्स्ट चैप्टर वन चैप्टर, यहां से लास्ट लाइन और लास्ट वर्ड ऑफ द चैप्टर पूरा पढ़ना है, बीच में कुछ भी छोड़ना नहीं, अरे अरे तो आएगा नहीं, नहीं देंगे, इवन द कैप्शन विच इज गिवन इन द अंडर द डायग्राम दे ऑल्सो बिकम क्वेश्चन, इवन द फोटोग्राफ ऑफ द साइंटिस्ट विच इज देयर, सो मेनी साइंटिस्ट फोटोग्राफ्स आर गिवन एंड देयर ब्रीफ हिस्ट्री इज गिवन, क्वेश्चन कैन कम फ्रॉम देयर एंड यू हैव टू, बिकॉज यू आर गोइंग टू टेक नॉट ओनली द बोर्ड एग्जाम, नॉट ओनली द स्कूल एग्जाम्स, but you are even going to take some of the competitive exams, and competitive exams anything which is there in the book can be asked. That's all children, be prepared, next class I'll start with photosynthesis in plants, okay, thank you.